हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरे लिए बहुत स्पेशल डे है और मेरे फैमिली के लिए भी बहुत स्पेशल डे है क्योंकि मैं आज मेरी न्यू कार की डिलीवरी लेने वाली हूँ और मेरे फैमिली भी कुछ लोग जा रहे हैं। तो अभी हम जा रहे हैं क्योंकि अभी टाइम हो गया है डिलीवरी लेने का। आपको वहाँ शोरूम में जाकर दिखाती हूँ क्या कैसे कुछ है, आपको दिखाती हूँ मैंने किस कार लिया है। आपको कार के बारे में सब कुछ बताऊँगी मैं डिटेल्स में। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए मैंने रेडी हो गई हूँ, इस तरह के आउटफिट मैंने पहना है आज के लिए। गाइज चलते हैं। अभी हम पहाड़ों में जो होंडा शोरूम है हाईवे होंडा का, वहाँ पे पहुँच गए हैं। देखिए यहाँ से हाईवे होंडा का शोरूम दिख रहा है। अभी देखिए यहाँ पे होंडा शोरूम लिखा है। हम यू टर्न लेके वहाँ पे जाकर अभी हाईवे होंडा से अपनी कार ले लेंगे। गाइस मैं अभी शोरूम के बाहर पहुँच गई हूँ। देखिए शोरूम के बाहर पहुँच गए हैं। तो ये केवन इसके साथ सेल कॉपी बॉडी को